नमस्कार आम मंदिर एक नुआ अध्याय को आपको स्वागत करुछि मु भवानी। भारत में रही विभिन्न मंदिर मध्य तिरुपति बालाजी को सबुठ धनी मंदिर बोली कहुए। तेबे आज आसतु जानिबा भारतर एक प्रसिद्ध मंदिर तिरुपति बालाजी मंदिर विषय। तिरुपति बालाजी भेंकटस श्रीनिवास और गोविंद नाम देश विदेश में जनाशुना। यह मंदिर आंध्र प्रदेश चित्तूर जिलार तिरुमाला पहाड़ में अवस्थित। यार चतुर्पार्श्वे थिबा पहाड़ सप्तनागों समारोह होइथिबारु एहाकु सप्तगिरी पहाड़ बोली मध्य कुहाଯାଏ। ଏହି ମନ୍ଦିର ପଛରେ ଥିବା ଏକ ଅଲୌକିକ ଲୀଳା ହେଉଛି ତିରୁପତି ବାଲାଜୀ ମନ୍ଦିରରେ ଯେଉଁ ମୂର୍ତ୍ତି ସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଛି ଏହାକୁ କେବେ ମଧ୍ୟ କେହି ତିଆରି କରିନାହାନ୍ତି, ବରଂ ଏହା ସ୍ୱୟଂ ପ୍ରକଟ ହୋଇଥିଲା। ମୂର୍ତ୍ତିର ମସ୍ତକରେ ଲାଗିଥିବା କେଶ ମଧ୍ୟ ପ୍ରକୃତ କେଶ ଅଟେ, ଆଉ ଏହି କେଶ କେବେ ହେଲେ ଅଡୁଆ ହୁଏ ନାହିଁ। ବାଲାଜୀଙ୍କ ଏହି ମୂର୍ତ୍ତିରେ ଖଣ୍ଡିଆର ଏକ ଚିହ୍ନ ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ଯାହା ଔଷଧ ରୂପରେ ଚନ୍ଦନକୁ ଲଗାଯାଏ। एठारे पूजा पाउथिबा मूर्ति भगवान विष्णु को अवतार बोली विश्वास करा जाए। किंवदंती अनुसार जेतबळे 1800 शताब्दी रे 12 जन लोकंकु मंदिर प्राचेरी रे फांसी दिया जाइतिला, ठीक सेतबळे भगवान वेंकटेश्वर स्वयं आविर्भाव होइतिले। ଏହି ମନ୍ଦିରର ଇତିହାସ पंचम शताब्दी आरंभ होइतिला एवं ଏହି मंदिर सबु धर्म पाई खोला जाए। भगवान को छाती रे माता लक्ष्मी विराजमान करती। प्रत्येक गुरुवार दिन बालाजींकर संपूर्ण सिंहार बाहर करी तांकु स्नान कराई चंदन रे लेप लगा जाय थाए। एठारे थिबा प्रतिमूर्ति रे कान डेरी सुनिले समुद्र जुआर आसुथिबा भली शब्द सुना जाय थाए। एही मूर्ति सबु बेले ओदा ओदा रही थाए। এই মন্দিরর এক বাড়ি রয়েছে। বিশ্বাস রয়েছে এই বাড়ি দ্বারা ভগবান বালাজীଙ୍କ শ্রীমুখ ক্ষত হয়েছিল। যেবে ঠারু ভগবানଙ୍କ দেহরে চন্দন লেপ লগা যাই থাকে, ভগবান এই বাড়িরে ছোট বেলে মাড় খাউথিবা বিশ্বাস করা যায়। আউ এক আশ্চর্য কথা ହେଉଛି এঠারে থিবা মূর্তিକୁ যদি আপন মন্দির ভিতরে দেখিবে তেবে ଏହା মন্দিরর মধ্যভাগরে অবস্থাপিত হেবা ভଳି দেখা যাই থাকে। মাত্র যদি আপন এহাকু বাহার পটু দেখিবে তেবে ଏହା ଡାହାଣ ପଟରେ ରହିଥିବା ଭଳି দেখা যায়। कुहाଯାଏ 1800 शताब्दी जड़े राजा 12 जन को हत्या करी मंदिर रे टांगी देथिले। सेबेठारु 12 वर्ष पर्यंत एही मंदिर बंद रखा जायतिला। एहा परे मंदिर रे स्वयं बालाजी आविर्भूत होइतिबा कुहाଯାଏ। सेही भली मंदिर भितरे जळुथिबा एक दीप केबेठारु ताहा चळुची ताहा केही जानि नाहांती। तेबे दर्शक बंधु ए तो थिला विश्व प्रसिद्ध तिरुपति बालाजी कथा। आज समय होइछि आम मंदिर आज एपिसोड को एठी रखिबा। पुणी देखा हेबो आ एक एपिसोड रे। रहूछि नमस्कार।